हेलो फ्रेंड्स, आप लोग सभी कैसे हो। बहुत दिनों बाद मैं आज और एक नया वीडियो लेके मैं स्निग्धा मेरे चैनल स्निग्धा दे फूड एंड ट्रेवल पर मैं आ चुकी हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को चाय के साथ खाने के लिए एक रेसिपी बना के दिखाने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, उस रेसिपी का नाम क्या है मैं आप लोगों को बता देती हूँ। तो उस रेसिपी का नाम है सूजी का लड्डू। तो इस रेसिपी को कैसे बनाया जाता है मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। लेकिन उससे पहले अभी तक जिसने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्द से जल्द सब्सक्राइब आइकन को प्रेस करके मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल में जो बेल आइकन है उसको प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑन कर ले, ताकि जब जब मेरे नए वीडियोस आए सबसे पहले आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाए। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को कैसे बनाया जाता है मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए पहले हमें चाहिए सूजी, चीनी, फ्राइड बादाम, फ्राइड नारियल, सूखा नारियल और गोल मिर्च। गोल मिर्च को भी आप लोग थोड़ा फ्राई कर लें। सूजी को डालडा या रिफाइन ऑयल से फ्राई कर लें। हम लोगों का सूजी ऑलरेडी फ्राई किया हुआ है। इसके बाद इस फ्राई किया हुआ सूजी पे हम लोग डालेंगे फ्राइड बादाम, फ्राइड नारियल, और फ्राइड किया हुआ गोल मिर्च। फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लें। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी हम लोग इसका नेक्स्ट प्रोसेस देख लेते हैं। फ्रेंड्स, जो चीनी लिया गया था उस चीनी का अभी हम लोग चीनी सिरप बना लेंगे। चीनी का सिरप बन के रेडी हो चुका है। हम लोग जो सूजी का मिक्सचर था उसे हम लोग इस चीनी का सिरप के ऊपर डाल देंगे। मिक्स कर लेंगे। चलिए फ्रेंड्स, सूजी का लड्डू का थर्ड और फाइनल प्रोसेस देख लेते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अभी हम लोग सूजी का लड्डू का फाइनल प्रोसेस देख लेते हैं। आज का रेसिपी सूजी का लड्डू बन के रेडी हो चुका है। तो आप लोग भी घर पे ऐसे स्वादिष्ट सूजी का लड्डू बना के खा के इसका मजा चलिए फ्रेंड्स, आज का इस रेसिपी का वीडियो को यहाँ पर ही समाप्त करती हूँ। अगर मेरा आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो मेरी इस वीडियो पे लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। और साथ ही साथ अभी तक जिसने मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्द से जल्द सब्सक्राइब आइकन को प्रेस करके मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके
नोटिफिकेशन को ऑन कर ले, ताकि जब जब मेरे नए वीडियोस आए सबसे पहले आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाए। ओके देन बाय बाय।